दोस्तों आज हम लेके आए हैं एलिमिनेट सिरप। आज इस हम सस्पेंशन के बारे में बात करेंगे जिसके अंदर फेक्सोफेनाडिन हाइड्रोक्लोराइड मिलाया होता है जो कि एंटी एलर्जिक होता है। अगर बच्चों को सर्दी जुकाम जकड़न की दिक्कत हो गई है, काफ़ी ज़्यादा सर्दी हो गई, दूसरी दवा इस्तेमाल करने के बाद उनको आराम नहीं मिल रहा है, मौसम चेंज होने की वजह से ये सारी दिक्कतें होती हैं। जब पानी चेंज होता है, मौसम ठंडा गर्म हो जाता है, उसकी वजह से ये दिक्कत होती है। तो आप इस फेक्सोफेनाडाइन हाइड्रोक्लोराइड सस्पेंशन जो होता है इसको आप दे सकते हैं। 5 ml 3 बार दे सकते हैं, लेकिन बच्चों के वेट के अकॉर्डिंग ही डोज प्रिस्क्राइब की जाती है। दोस्तों एलिमिनेट सिरप के नाम से ये आपको मिल जाएगा। एरिस कंपनी द्वारा बनाया गया है। अगर आपको फुल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमें कमेंट करके बता दीजिए, हम आपके लिए फुल वीडियो लाएंगे।